अलार्म क्लॉक। यूँ तो लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, मगर सबसे बड़ी प्रॉब्लम खुद को नींद से उठाना होता है। और जो अलार्म क्लॉक हम अलार्म के लिए यूज़ करते हैं वो भी एक बार बजकर बंद हो जाती हैं, और अगर बंद ना हो तो हम खुद उसे बंद करके सो जाते हैं और हर बार अपने ऑफिस से लेट हो जाते हैं। मगर ऐसे में मैं लाया हूँ एक अलार्म क्लॉक जो बजने के बाद आपके पास नहीं रुकती, ताकि आप उसे बंद करके दोबारा सोना सकें। ऐसे में अलार्म क्लॉक आपको उठाकर ही रहती है, ताकि आप अपने ऑफिस से हर बार की तरह लेट ना हो सकें। अगर आपको हमारी शॉर्ट वीडियोस पसंद आ रही हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाली तमाम न्यू अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। और साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक भी करें और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करें।